बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज की इस वीडियो का टॉपिक है HVAC इंटरव्यू पार्ट 4। जिस तरह से प्रीवियस वीडियो में हमने आपको HVAC में पूछे जाने वाले सवालात का आंसर बताए, इसी तरह से इस वीडियो में भी हम आपको बताएंगे। हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, विच टाइप कंडेंसर यूज्ड इन रेफ्रिजरेटर। रेफ्रिजरेटर में कौन से टाइप का कंडेंसर इस्तेमाल होता है? ए फिन्स एंड ट्यूब टाइप, बी प्लेट एंड ट्यूब टाइप, सी शेल एंड ट्यूब टाइप। राइट आंसर इज बी, प्लेट एंड ट्यूब टाइप। डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर में हम फिन्स एंड ट्यूब टाइप भी कंडेंसर इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, कूलिंग इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल। कि कूलिंग किस बेस पे काम करता है, किस असूल पे काम करता है? ए एवेपोरेशन, बी कंडेंसेशन, सी कंप्रेशन। राइट आंसर इज ए एवेपोरेशन। एवेपोरेशन का अमल हमारे एवेपोरेटर में होता है, कंडेंसेशन का अमल हमारे कंडेंसर में होता है। क्वेश्चन नंबर 3, एमिलर इज यूज्ड इन टाइप ऑफ कंप्रेसर। के एमिलर का इस्तेमाल इनमें से कौन से कंप्रेसर में किया जाता है? ऑप्शन ए रोटरी कंप्रेसर, ऑप्शन बी रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर, ऑप्शन सी सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। एंड द राइट आंसर इज सी, सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर में इम्पेलर का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट इज फंक्शन ऑफ ड्रायर इन रेफ्रिजरेशन साइकिल। रेफ्रिजरेशन साइकिल में ड्रायर यानी फिल्टर का क्या फंक्शन है? ऑप्शन ए एक्सट्रैक्ट मॉइस्चर फ्रॉम रेफ्रिजरेंट, बी storage required refrigerant, C both. And the right answer is A, extract moisture from refrigerant। के रेफ्रिजरेंट का मॉइस्चर ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट इज़ द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ अमोनिया। यानी अमोनिया का बॉइलिंग पॉइंट यानी नुक्ता खिलाव क्या है? ऑप्शन ए -40.1 सेल्सियस, ऑप्शन बी -33.3, ऑप्शन सी -55.6 डिग्री सेंटीग्रेड सी। एंड द राइट आंसर बी -33.3 सेंटीग्रेड। क्वेश्चन नंबर 6, व्हाट मेटल ट्यूब्स यूज्ड टू कॉन्टैक्ट पार्ट्स इन एयर कंडीशनिंग। एयर कंडीशनिंग में जो मेटल ट्यूब है इनका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? फर्स्ट ए ऑप्शन स्टील, बी एल्यूमिनियम, सी कॉपर। राइट आंसर इज सी एंड कॉपर। रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में कॉपर ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 7, ब्राइन इज यूज्ड वेयर टेम्परेचर रेंज मेंटेन्ड इन। कि ब्राइन का इस्तेमाल किस टेम्परेचर रेंज को मेंटेन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन 6 डिग्री सेंटीग्रेड टू 8 डिग्री सेंटीग्रेड, ऑप्शन बी -5 डिग्री सेंटीग्रेड टू -8 डिग्री सेंटीग्रेड, ऑप्शन सी बोथ। एंड द राइट आंसर इज बी -5 डिग्री सेंटीग्रेड टू -8 डिग्री सेंटीग्रेड। क्वेश्चन नंबर 8, विच सिस्टम इज पावर सेविंग। इनमें से कौन सा सिस्टम पावर सेविंग करता है? ऑप्शन ए वेपर कंप्रेशन सिस्टम, ऑप्शन बी वेपर अब्जॉर्प्शन सिस्टम, ऑप्शन सी बोथ। एंड द राइट आंसर इज बी वेपर अब्जॉर्प्शन सिस्टम। वेपर अब्जॉर्प्शन सिस्टम में एनर्जी कंज्यूम कम होती है। क्वेश्चन नंबर 9, व्हाट इज द केमिकल फॉर्मूला ऑफ अमोनिया रेफ्रिजरेंट। कि अमोनिया रेफ्रिजरेंट का केमिकल फॉर्मूला क्या है? ऑप्शन ए CH4, ऑप्शन बी SO2, ऑप्शन सी NH3। एंड द राइट आंसर सी NH3 अमोनिया। NH3 को अमोनिया कहेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो देखते रहे। अल्लाह हाफिज़।